बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 4.9 शिद्दत का ज़लज़ला। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक रिक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 4.9 रिकॉर्ड की गई, जबकि ज़ेर ज़मीन गहराई 21 किलोमीटर थी। ज़लज़ले का मरकज़ कोयटा से 125 किलोमीटर दूर था। ज़लज़ले के बाइस लोग अपने घरों और दफातर से बाहर निकल आए, ताहम फिलहाल किसी जानी और माली नुकसान की इत्तला मौसूल नहीं हुई।